वेलकम, शाहीना के किचन में वेलकम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं पान का विंटर सीजन चाय बनाने जा रहे हैं। ये बहुत ही गुणकारी होता है ये पान का चाय। इसमें बहुत सारी चीजें देंगे, इसको देखिएगा, और बहुत जल्दी फायदा करता है। ये भी एकदम हम यकीन के साथ कहते हैं क्योंकि इसको हमने इस्तेमाल किया, बनाया, हम बोल रहे हैं आपको। और बनाइए जरूर से जरूर, जाड़े में उसको पीजिए और घर के लिए बनाइए। ये तुलसी है, ये पान का पत्ता है, इसमें बहुत सारी चीजें देंगे। यहाँ अदरक है, नींबू है, अजवाइन है, जो कि बहुत ही फायदा करता है। तेरे प्यार में पागल हूँ मैं।